हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है श्रवण कुमार। आज का वीडियो है इस सोल्डरिंग रिवर्क स्टेशन के ऊपर। आज मैं इसको खोल कर आपको बताऊंगा कि ये किस प्रकार काम करता है। आपके सामने ये चाइना का रिवर्क स्टेशन है जो कि काफ़ी चीप आता है। तो इसको आज हम खोल कर देखेंगे कि ये किस प्रकार काम करता है। तो आज हम इस रिवर्क स्टेशन का टीयर डाउन करेंगे और मैं इसके सारे कंपोनेंट्स के बारे में आपको जानकारी दूंगा कि ये किस प्रकार सारे कंपोनेंट इसके जो है काम करते हैं। तो सबसे पहले मैं इस हॉट एयर गन को ही खोलता हूँ। मैं आपको बताता हूँ कि ये किस प्रकार काम करती है और इसके अंदर क्या लगा हुआ होता है। अब मैं इस एयर टाइट केस को खोल लेता हूँ और ये जो ब्लैक वाली पाइप है इसी से हमारी एयर जो है इसके अंदर आती है और बाद में उस नोज़ल से होती हुई बाहर निकलती है। और ये सारी बॉडी जो होती है एयर टाइट होती है ताकि कहीं से एयर लीक ना हो। ये कनेक्टर जो है इसका हीटर का कनेक्टर है और इसके अंदर सिर्फ एक हीटर ही है और कुछ नहीं है। तो मैं आपको इसे निकाल के बताता हूँ। ये देखिए, इस मेटल वाली पाइप के अंदर जो ये वायर जुड़ी हुई है मेटल की, ये सिर्फ अर्थिंग के लिए दी हुई है। ये अर्थिंग की वायर है और कुछ नहीं है, ये ग्रीन वाली वायर। तो ये देखिए, ये इसका हीटर है, किसी फ्लावर की तरह दिखाई दे रहा है हमें। अब इस मेटल के पाइप के अंदर देखते हैं, इसके अंदर कोई हीट प्रूफ मटेरियल लगा हुआ है और कुछ नहीं है। तो ये है इसका हीटर। मैं इसको सीधे ही 220 वोल्ट एसी में आपको लगा के बताऊंगा कि ये किस प्रकार कार्य करता है और कितना गर्म होता है। तो चलिए अब इसको खोल के देख लेते हैं कि इसके अंदर क्या है और क्या क्या कंपोनेंट इसके अंदर लगे हुए हैं और ये किस तरह काम करता है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि एक पंप लगा हुआ है इसके अंदर जो कि एयर की सप्लाई करता है और एक सर्किट इसके अंदर लगा हुआ है जो कि एयर और हीट दोनों को कंट्रोल करता है। अब मैं इस पीसीबी को बाहर निकाल रहा हूँ और आपको बताऊँगा कि ये सर्किट किस प्रकार काम करता है, किस प्रकार जो है पंप कंट्रोल होता है और किस प्रकार हीट कंट्रोल होती है। तो ये है इसकी पीसीबी और यही कंट्रोल करती है एयर और हीट को। तो यहाँ पर आपको दो ट्रांजिस्टर की तरह दो ट्राइएक दिखाई दे रहे होंगे। ये ट्राइएक है, एसी वोल्टेज में काम करते हैं। BTA08 ये ट्राइएक है 8 एम्पियर का और ये हीटर को कंट्रोल करता है। और ये सारा जो सर्किट है इधर एक है और इधर वाला सर्किट एक अलग। यहाँ पर देखिए BT134 ये 4 एम्पियर का ट्राइएक है और ये हमारी पंप को कंट्रोल करता है जो कि एयर पास करता है उसे कंट्रोल करता है। इसके जस्ट पीछे देखिए DV3 एक डायक लगा हुआ है जो कि बहुत पॉपुलर है। अब मैं इस पीसीबी को पलटता हूँ और यहाँ पर देखिए 2 LED लगी हुई है और 2 500K के वॉल्यूम लगे हुए हैं, वेरिएबल रजिस्टर। इन्हीं को घुमाकर हम एयर और हीट को कंट्रोल करते हैं। ये देखिए, पंप को मैं सीधे 220 वोल्ट एसी दे रहा हूँ। एक रिले, 2 कैपेसिटर और एक ट्रांजिस्टर, ये टाइमर सर्किट है और ये पंप को ऑन रखता है। जब हम हीटर को बंद कर देते हैं तो कुछ देर तक हमारा पंप जो है ऑन रहता है। यहाँ पर मैं 2 वायर जोड़ रहा हूँ एसी सप्लाई के लिए और आपको बताऊंगा कि ये सर्किट किस प्रकार काम करता है। और लोड के लिए इसमें मैं एक बल्ब को जोड़ूंगा, 100 वाट या फिर 60 वाट कुछ भी हो सकता है। और स्विच की जगह मैं इन दोनों को शॉर्ट कर रहा हूँ। पहले मैं हीटर की जगह एक 100 वाट का बल्ब जोड़ रहा हूँ। तो मैंने अभी पावर ऑन कर दिया और इसको मैं धीरे धीरे बढ़ाता हूँ, फिर देखता हूँ कि
यहाँ पर देखिए जैसे ही मैंने इसको पुल किया तो बल्ब जो है हमारा पुल जल रहा है, और मैं जब इसको कम कर देता हूँ तो बल्ब जो है किस तरह फ्लिकर कर रहा है, आप देख पा रहे हैं फ्लिकिंग। और ये जो एलईडी है ये भी जो है ब्लिंकिंग कर रही है, ये बता रही है कि हमारा जो हीटर पर है पावर आ रहा है, यानी कि हमारा ट्राई में से पावर पास हो रहा है। ये कुछ फैन के रेगुलेटर की तरह काम कर रहा है और इसका सर्किट भी सेम ही है। अब मैं इस बल्ब को पंप की जगह लगा कर देखता हूँ ये किस प्रकार काम करता है। ये देखिए यहाँ पर मैंने पावर ऑन कर दिया और अब मैं इसको घुमाता हूँ तो यहाँ पर ये देखिए हमारा बल्ब जो है बिल्कुल डिम हो रहा है और तेज़ हो रहा है। तो यहाँ पर जो है इसको जब मैं कम करता हूँ तो वोल्टेज भी कम हो जाता है एसी का, और तेज़ करता हूँ तो वोल्टेज भी जो है एसी का तेज़ आने लगता है। और यह है इसका सर्किट, आप देखिए BT08 यहाँ पर ट्रैक लगा हुआ है। तो यहाँ पर इसकी 3 पिनों का नाम कुछ इस प्रकार है, एनोड 1, एनोड 2 और गेट। यहाँ पर देखिए न्यूट्रल से एक हीटर पर जुड़ी हुई है वायर, और ये सीधी जुड़ती है हमारी एनोड 1 एनोड 2 पर, और एक एसी की लाइन सीधी जुड़ती है हमारे एनोड 1 पर और चार्जिंग कैपेसिटर पर, जो कि चार्ज इसका कंट्रोल करता है। एक जो 500 के का प्रीसेट है वो, कि इसको कितने टाइम में चार्ज होना है। और ये जो इसकी चार्जिंग पल्स है ये हमारे DB3 पर जुड़ी हुई है। जब वोल्टेज जो है इस कैपेसिटर का 30 वोल्ट से ऊपर हो जाता है तो DB3 में से जो है करंट पास होना शुरू हो जाता है, और इसका करंट जुड़ा हुआ होता है हमारी इस ट्राई की गेट पर, और इसके गेट को ये जो है ट्रिगर कर देता है, और यहाँ से एसी की लाइन जो है इस हीटर में से न्यूट्रल की तरफ पास हो जाती है और हमारा हीटर जो है गर्म हो जाता है। तो मैं आपको इसको साइकिल के फॉर्म में बताता हूँ किस प्रकार ये काम करता है। और ये जो सर्किट है ये इसके पंप का सर्किट है। यहाँ पर एक रिले लगी हुई है, मैंने ब्लॉक डायग्राम के रूप में आपको बताया है, और आगे का जो सर्किट है वो सेम है पंप को कंट्रोल करने का। और ये एक टाइमर सर्किट है जो कि ट्रांजिस्टर और कैपेसिटर की हेल्प से बनाया जाता है, जो कि एक डिले ऑफ टाइमर है। ये जो है हमारे पावर कट होने के, यानी कि हमारा जो हीटर बंद होने के बाद भी जो है पंप ऑन रहता है उसके लिए होता है।